नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेंद्र बिष्ट आज अपने चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सर्दियों का मौसम बहुत तीव्र रूप से आ चुका है। आप देख सकते हो चारों तरफ ये कोहरा तो अभी छट गया है, लेकिन बादल छाए हुए हैं आसमान में। शीत लहर चल रही है, ठंडी हवा, और इस ठंडी हवा से बकरियों को अपनी सुरक्षा करने के लिए मैंने देखो पर्दे लगा रखे हैं, जो अभी तक 7-8 बज रहा है। मैंने अभी बंद कर रखा, पैक कर रखा है इनको। दोस्तों, सर्दियों में हमें बकरियों की बहुत सुरक्षा करनी पड़ती है। बकरियों को ठंड से बचाने के लिए उनका हमें एक प्रॉपर ध्यान रखना चाहिए कि हमें कैसे बकरियों को सुरक्षित करें। मैं लगातार अपनी वीडियो में आपको बताते रहता हूं कि सुरक्षा के क्या क्या करना चाहिए। अब इतना सुरक्षा करने के बावजूद खान पान में हमें विशेष ध्यान देना चाहिए। बकरियों को कब हमें कैसा आहार देना चाहिए, कब क्या चीज़ देना चाहिए, इस चीज़ का भी हमें पूरा ज्ञान होना चाहिए। बकरी पालन दोस्तों एक जो व्यवसाय है, ये आसान व्यवसाय नहीं है। लोग उतरते हैं, अगर जानकारी के ना होने के कारण उसमें लॉस पहुंचता है और ये अपना फार्म बंद कर देते हैं, बाड़ा बंद कर देते हैं। तो आज उसी उपलक्ष्य में एक बीमारी के बारे में आपको बताना चाहता हूं कि ये अक्सर बकरियों सर्दियों के मौसम में होता है। सर्दी, खांसी, निमोनिया। सर्दी बकरियों में अगर हमने सही प्रॉपर ढंग से देखभाल ना करी तो ये बीमारियों का सामना करना पड़ता ही है। तो दोस्तों, मैं उन्हीं दवाइयों के बारे में बताता हूं जिनका मुझे रिजल्ट मिला है, जिनको मैंने यूज़ करा है, जिनसे मैं संतुष्ट हुआ हूं। मार्केट में बहुत सी दवाइयां हैं, बहुत से एंटीबायोटिक हैं, जैसे कहते हैं बैरोसिन, फोर्टिविर जो इंजेक्शन है, मैं इसको इस्तेमाल कम ही करता हूं। 2 ही जगह इस्तेमाल करता हूं, एक पेशाब संबंधी रोगों में और दूसरा फेफड़े संबंधी जैसे निमोनिया वगैरह में। लेकिन एक मेरी ऐसी एक बकरी थी जिसकी खांसी मैं ठीक नहीं कर पा रहा था। मैंने फोर्टिविर लगा दिया तो नहीं ठीक हुई, इंटासेप टेजो लगा दिया तो नहीं ठीक हुई। एक्सनल जो सेफ्टी पर सोडियम का इंजेक्शन है, एक्सनल उससे छोटा है एक्सेप्ट, उसको यूज़ करा नहीं ठीक हुआ। उसमें साथ में सपोर्टिंग में टाइलोसिन टार्ट्रेट यूज़ किया, नहीं कवर आया। होम्योपैथिक मेडिसिन देता रहा, उससे भी नहीं, उतना कवर नहीं आया। तो मैंने एक ऐसा एंटीबायोटिक चूज़ किया जो बड़े जानवरों का एंटीबायोटिक है, तो 3 ग्राम का एंटीबायोटिक है, उसको यूज़ करा। वो पेनिसिलिन ग्रुप का इंजेक्शन है, एंटीबायोटिक है, उसको यूज़ किया, उसका इस्तेमाल किया। तो उसके एक बार लगाने से ही, मात्र 1 शॉट लगाया, बस मेरी बकरी को पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गई। बशर्ते उस इंजेक्शन को हमें कन्वर्ट करना आना चाहिए। तो वो इंजेक्शन है दोस्तों मॉक्सेल इंजेक्शन है, जो आपको मैं दिखाता हूँ। ये है मॉक्सेल, ये 3 ग्राम का इंजेक्शन है मॉक्सेल। मैं ऊपर डाल दूंगा, स्क्रीन में देख ही रहे होगे स्क्रीन में इस इंजेक्शन के बारे में। ये 3 ग्राम का इंजेक्शन है। ये 3 ग्राम जो है 3 कुंटल की जानवरों को लगता है, और हमारी बकरियां 50 किलो, मैक्सिमम 50 किलो की डोज बताते हैं। मैं 50 किलो की ही डोज बताऊंगा कि इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। इसमें 20 ml का डिस्टिल वाटर आता है, एक पानी रहेगा। उस 20 ml का मैं आपको खोल के भी दिखाता हूँ। ये आपको मैं खोल के दिखाता हूँ। यह है मॉक्सेल इंजेक्शन। ये मॉक्सेल इंजेक्शन है, 3 ग्राम का है। अभी इसमें छोटा सा डिस्टिल 5 ml 10 ml का है। इसको हम दो डालेंगे, इसमें 20 ml डाल लेंगे। डाल के इसके अंदर ये तोड़ के इसमें डाल देंगे और बढ़िया से इसे हिला के घोलेंगे। और ये जब इसका सॉल्यूशन तैयार होगा, जो इंजेक्शन का लिक्विड तैयार होगा, वो 20 से 22 ml तक लगेगा। यानी 22 ml, अगर 20 ml मान के चलो, 20 ml हम लगाते हैं 3 कुंटल में, तो हमें 50 kg का डोज बता रहा हूँ। 50 किलो में हम कितना लगाएंगे, तो 50 को अगर हम डिवाइड करेंगे 3000 में, 3 कुंटल में 300 kg पे, तो 6 बार डिवाइड होगा, यानी 50 छक 300,
यानी 6 हिस्से। तो हम 20 ml को हम 6 हिस्सों में डिवाइड करेंगे, 6 तियाँ 18 यानी 3 ml, 3.5 ml। अब 3.5 ml, और अब मैं और छोटा रूप बता देता हूँ, उस 0.5 ml यानी आधा ml 10 किलो बॉडी वेट पे लगाएंगे, इंट्रामस्कुलर लगा देंगे। और साथ में ये है टिल्मिकोजिन, साल्ट का, इसमें साल्ट है और नाम है इसका टिल्मोटिल। ये इस एंटीबायोटिक की पावर को बढ़ा देता है, ये भी एक एंटीबायोटिक है। ये माइक्रोप्लाज्मा और फंगल इन टाइप में ये काम करता है। तो इसके साथ हम इसको लगा देंगे। ये चमड़ी में लगता है, ओनली सबकट रूट है। और इसमें क्या है, इसका एक ही वो है साइड इफ़ेक्ट है, ये उस जगह को सूजन करता है। घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो सूजन 3 से 3 दिन में अपने आप ठीक हो जाएगी। और ये दोबारा हम रिपीट नहीं करते। ये भी लॉन्ग एक्टिव एंटीबायोटिक है। यह 72 घंटे के बाद दोबारा हम लगा सकते हैं, लेकिन इसको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। इसकी डोज है 1 ml 10 kg। इसको हम सपोर्ट के तौर में इसके साथ हम इसको इसके सपोर्ट में लगाते हैं। तो ये लगाने के साथ हम मैग्लूडाइन 1 ml 18 kg, आप स्क्रीन में देख रहे हो, मैग्लूडाइन 1 ml 18 kg। और इसमें बी कॉम्प्लेक्स में हम बेलामाइल नहीं लगाएंगे, बेलामाइल की जगह हम हाइब्रिड प्लस लेंगे। और साथ में अगर गाभिन है तो आइसोफ्लूट, गाभिन नहीं है तो प्रेडनिसोलोन। ये इंजेक्शन लगाने के बाद आप देखना, इसका मैं 100% गारंटी दे रहा हूँ, एक बार में ही उसकी खांसी ठीक हो जाएगी। खांसी, सर्दी, जुकाम, निमोनिया जो भी दिक्कत हो वो ठीक हो जाएगी। और इन इंजेक्शनों को लगाने से पहले अगर कोई बकरी अगर आपकी ठीक नहीं हो रही है खांसी, आपने बहुत से इंजेक्शन लगा दिए, ठीक नहीं हो रही है, तो इन इंजेक्शन को यूज करने से पहले आप जाइक्लोज या जेनबेट से उसकी डिवॉर्मिंग करें। जाइक्लोज की डोज है 1 ml 8 kg। उसकी डिवॉर्मिंग करने के बाद लिवर टॉनिक देते रहिए और उसके बाद इन इंजेक्शन को यूज़ किए। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ 100% आपको रिजल्ट मिलेगा और आपकी खांसी, जो आपके जानवरों की खांसी, वो 100% ठीक होगी। दोस्तों, मैं उन्हीं दवाइयों के बारे में आपको बताऊंगा जिनको मैं इस्तेमाल करता हूं और जिनसे मुझे अच्छा खासा रिजल्ट मिलता है। ठीक, तो मेरे चैनल में आप दोस्तों बने रहिए। मैं आपको तरह तरह की आपको जानकारी देते रहूँगा, जिससे आपको बकरी पालन जो व्यवसाय है उसमें आसानी से आप उसमें फ़ायदा ले सकें। अगर आप मेरे से कोई भी चीज़ के बारे में आप जानकारी चाहते हैं, कुछ चीज़ के भी बारे में, आपको मेरा नंबर इसमें है मेरे चैनल में, उसमें मुझे कांटेक्ट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मैं आपसे वीडियो के अंत में एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।